Hello everyone, I hope you all are doing well and welcome back to my YouTube channel. Today I'm going to share with you a new cue card from September to December cue card list, and it is describe a person you know who has chosen a career in medical field. Ek aise person ko describe karo jisko aap jante ho aur jisne apna career choose kiya hai medical field mein. And the bullet points for this cue card are who he or she is, कौन सा वो person है, what he or she does, क्या करता है वो person, why he or she choose this career, क्यों उस person ने ये career choose किया, how you feel about him or her, आपको उस person के बारे में कैसा feel होता है, जहाँ आप कैसा feel करते हो. And the sample answer for this cue card is medical field can be incredibly, which means extremely challenging, both mentally and physically. मेडिकल फील्ड जो है वो काफ़ी ज़्यादा चैलेंजिंग हो सकता है शारीरिक रूप में भी और मानसिक रूप में भी. दैट्स वाई मैनी पीपल रिफ्रेन विच मीन्स स्टॉप वन सेल्फ फ्रॉम डूइंग समथिंग, अपने आप को रोकते हैं टू इंडल्ज इन इट, इस फील्ड में जाने से अपने आप को रोकते हैं क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा चैलेंजिंग है. However, there are few persons in my circle, मगर कुछ लोग हैं मेरे सर्कल में who didn't think twice. It's an idiom which means to not worry about consequences. To dive in, it's a phrasal verb which means start doing something with energy. To dive in this profession, मगर मेरे सर्कल में कुछ लोग हैं जिन्होंने consequences की वरी किए बिना इस profession को करना start किया. One of them is my aunt Ankita. उनमें से एक है मेरी aunt Ankita. She is a skilled cardiologist. वो skilled cardiologist है. Although she is in her 50s, she is as fit as fiddle. It's again an idiom which means very healthy and full of energy. चाहे वो अपनी 50s में है मगर फिर भी वो काफ़ी ज़्यादा healthy और energetic है. So the answer of the first bullet point is covered, who he or she is. And now I'm going to start the answer of the second bullet point. Nowadays she is doing her job in the government hospital. आजकल वो क्या कर रही है, अपनी जॉब कर रही है गवर्नमेंट हॉस्पिटल में. That is in the heart of my city, which means in the center of my city. Apart from her regular work, अपने regular work के अलावा on Sundays she does free checkup of needy patients and assists them with medicines. Sundays में वो checkup करती है free जरूरतमंद patients का और उनकी मदद करती है medicines के साथ. Her third bullet point is why he or she chooses career, कि क्यों उस person ने ये career choose किया. I can vividly, which means clearly, remember that the first time we met in a party, के पहली बार हम पार्टी में मिले जी मैं अच्छे से याद कर सकता हूँ. My mother introduced me to her and I got to know that she is a doctor by profession. मेरी मॉम ने मुझको उनसे इंट्रोड्यूस करवाया और मुझे पता चला कि वो डॉक्टर है. As I was a curious child, curious means ऐसा child जिसके अंदर कुछ जानने की इच्छा होती है. जैसे कि मैं क्यूरियस चाइल्ड था, आई क्वेश्चन हर वाई शी चूज टू बी अ कार्डियोलॉजिस्ट. तो मैंने उनको क्वेश्चन पुट किया कि क्यों उन्होंने ये प्रोफेशन चूज़ किया. रैदर देन ब्रशिंग मी ऑफ, ब्रशिंग मी ऑफ इज़ अ फ्रेजल वर्ब विच मीन्स टू रिफ्यूज टू कंसिडर वट समवन सेज, कि किसी को इग्नोर करना. शी डिस्क्राइब्ड दैट इट वॉज हर फादर्स ड्रीम टू बी अ रिनाउंड विच मीन्स फेमस सर्जन. तो मुझको अवॉइड किए बिना उन्होंने मुझको डिस्क्राइब किया कि ये उनके फादर का ड्रीम था एक फेमस सर्जन बनना. बट ड्यू टू सम अनअवॉइडेबल सर्कमस्टांसेस ही कुडंट डू दिस, मगर कुछ अनअवॉइडेबल सर्कमस्टांसेस की वजह से वो ऐसा नहीं कर पाए. सो टू मेक हिम हैप्पी एंड प्राउड शी स्टेप्ड फॉरवर्ड फॉर इट. स्टेप्ड फॉरवर्ड मीन्स मूव फॉरवर्ड. तो उनको प्राउड फील करवाने के लिए और हैप्पी करने के लिए उसने ये प्रोफेशन चूज़ किया. At the same time, she had the desire to serve the poverty-stricken, which means poor people. इसके साथ साथ उसमें डिज़ायर थी, इच्छा थी पुअर लोगों को सर्व करने की मदद करने की. And our third bullet point is how you feel about him or her. आपको उस पर्सन के बारे में कैसा फील होता है. We are still in touch, हम अभी भी टच में हैं. And I have a lot of respect for her choice. और मैं उनकी चॉइस की काफ़ी ज़्यादा रिस्पेक्ट करता हूँ. आई पॉन्डर विच मीन्स कंसिडर पर्सन्स हु वर्क इन मेडिकल फील्ड आर स्पेशल. मुझे लगता है कि पर्सन जो काम करते हैं मेडिकल फील्ड में काफ़ी स्पेशल होते हैं.
as they often have to deal with patients who are in pain and distress. क्योंकि उनको ज़्यादातर डील करना पड़ता है पेशेंट्स के साथ जो पेन में होते हैं और तनाव में होते हैं. मोर ओवर इसके अलावा आई ऑल्सो फील ब्लेस्ड टू हैव सच अ नॉलेजेबल एंड हेल्पफुल पर्सन इन माई कम्युनिटी. मुझे ब्लेस्ड फील होता है कि एक नॉलेजेबल और हेल्पफुल पर्सन हमारी कम्युनिटी में है. ऑल इन ऑल अंकिता इज़ अ पर्सन हु हैज़ चूजन अ करियर इन द मेडिकल फील्ड. लास्ट में मैं यही बताना चाहता हूँ कि अंकिता वो पर्सन है जिसने चूज़ किया है करियर मेडिकल फील्ड में. सो द सैम्पल आंसर ऑफ दिस क्यू कार्ड इज़ कम्प्लीट नाउ एंड द फॉलो अप क्वेश्चंस आर कैन अ हॉस्पिटल फंक्शन इफेक्टिवली विदाउट नर्सेज. क्या एक हॉस्पिटल जो है नर्सेज के बिना अच्छे से काम कर सकता है. एंड द आंसर इज़ टू थिंक अ हॉस्पिटल विदाउट नर्सेज इज़ इम्पॉसिबल. सोचना भी कि एक हॉस्पिटल नर्सेज के बिना इम्पॉसिबल है बिकॉज दे आर द वंस हु सर्व द पेशेंट्स. क्योंकि वही हैं जो कि पेशेंट्स को सर्व करती हैं, उनकी हेल्प करती हैं इन द एब्सेंस ऑफ डॉक्टर्स, जब डॉक्टर्स नहीं होते. मोर ओवर इसके अलावा इफ़ देर आर नो नर्सेज, अगर नर्सेज नहीं होंगी डॉक्टर्स वुड रिमेन वेरी बिजी. तो डॉक्टर्स काफ़ी बिजी रहेंगे एंड एवरी टास्क वुड टेक अ लॉट ऑफ टाइम, और हर एक टास्क जो है काफ़ी टाइम लेगा. इन शॉर्ट नर्सेज प्ले अ क्रूशियल रोल इन हॉस्पिटल. शॉर्ट में मैं यही बताना चाहता हूँ कि नर्सेज जो हैं वो काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है हॉस्पिटल्स में. विदाउट हुम इट्स वेरी आर्डुअस टास्क टू रन अ मेडिकल इंस्टीट्यूशन. जिनके बिना एक मेडिकल इंस्टीट्यूशन को चलाना काफ़ी ज़्यादा डिफ़िकल्ट है. आर्डुअस मीन्स डिफ़िकल्ट. एंड आवर सेकेंड क्वेश्चन इज़ व्हाट आर द डिफरेंसेस बिटवीन द वर्क ऑफ अ डॉक्टर एंड अ नर्स. डॉक्टर और नर्स के काम में क्या डिफरेंस होता है. एंड द आंसर इज़ डॉक्टर्स टू द अपर लेवल ऑफ टास्क सच एज डायग्नोज द डिसीज, प्रिस्क्राइब द मेडिसन. डॉक्टर्स जो हैं वो अपर लेवल ऑफ काम करते हैं, जैसे कि डायग्नोज करना डिसीज़ को कि डिसीज़ क्या है, उनको मेडिसन प्रिस्क्राइब करना और डू सर्जरी, और सर्जरी करते हैं. हाउएवर नर्सेज यूजली असिस्ट द डॉक्टर्स एंड कीप द रिकॉर्ड ऑफ पेशेंट्स हेल्थ. मगर जो नर्सेज होती हैं वो मदद करती हैं डॉक्टर्स की और रिकॉर्ड रखती हैं पेशेंट्स की हेल्थ का. एंड आर थर्ड क्वेश्चन इज़ डू यू थिंक इट्स इम्पॉर्टेंट टू लर्न फर्स्ट एड स्किल्स. क्या आप सोचते हैं कि ये नेसेसिटी है सीखना फर्स्ट एड स्किल्स को. एंड आंसर इज़ अनडाउटडली, इसमें कोई डाउट नहीं है. इट्स अ लाइफ सेविंग स्किल. ये एक लाइफ सेविंग स्किल है दैट इज़ हाईली रिक्वायर्ड फॉर एवरीवन, जो कि हर एक के लिए ज़रूरी है. बिकॉज वी कांट हैव डॉक्टर्स एंड नर्सेज विद अस एवरी टाइम. क्योंकि हमारे पास हर टाइम डॉक्टर्स और नर्सेज नहीं हो सकती. सो इन द एमरजेंसी द नॉलेज ऑफ फर्स्ट एड स्किल. सो एमरजेंसी में नॉलेज होना फर्स्ट एड स्किल की कैन ब्रिंग अ मिरेकल. मिरेकल लेकर आ सकता है, चमत्कार लेकर आ सकता है. नॉट फॉर यू, आपके लिए नहीं, बट ऑल्सो फॉर अदर पीपल, बाकी लोगों के लिए भी. दस बेसिक नॉलेज ऑफ फर्स्ट एड इज़ मैंडेटरी. इसीलिए जो बेसिक नॉलेज होना फर्स्ट एड की जे जरूरी है. एंड द फोर्थ क्वेश्चन इज़ डू यू थिंक दैट डॉक्टर्स एंड नर्सेज शुड बी पेड मोर. क्या आप सोचते हैं कि डॉक्टर्स एंड नर्सेज को ज़्यादा पे किया जाना चाहिए. And the answer is doctors and nurses play a significant, significant means an important role in our society. Doctors and nurses जो हैं वो काफ़ी ज़्यादा important role हमारी society में play करते हैं. And without them to imagine a healthy society is impossible. और उनके बिना एक healthy society के बारे में सोचना या कल्पना करना भी impossible है. In spite of this, इसके बावजूद they are not paid enough. उनको enough salary नहीं दी जाती. Still other professions such as film stars, politicians and sports stars are paid more than medical staff. और जो बाकी professions हैं जैसे कि film stars, politicians and sports stars, उनको क्या है ज़्यादा pay दी जाती है medical staff से. So I consider due to the valuable work the doctors and nurses do for us. तो मुझे लगता है कि जो valuable work जो doctors and nurses करती हैं हमारे लिए, उसकी वजह से दे शुड बी पेड मोर. उनको ज़्यादा सैलरी दी जानी चाहिए. एंड आर लास्ट क्वेश्चन इज़ हु प्लेज़ अ मोर क्रिटिकल रोल. डॉक्टर्स और नर्सेस कौन ज़्यादा क्रिटिकल रोल प्ले करते हैं, डॉक्टर्स और नर्सेस. ये हमारा लास्ट क्वेश्चन है. एंड द आंसर इज़ कंसिडरिंग एनी वन मोर प्रोमिनेंट. किसी एक को ज़्यादा इम्पॉर्टेंट कंसिडर करना, मानना देन अदर, दूसरी के बजाय इज़ नॉट पॉसिबल. ये पॉसिबल नहीं है. फॉर
फर बोथ आर द नेसेसरी पिलर ऑफ सोसाइटी. फर का यहाँ पर मीनिंग है बिकॉज के लिए यूज़ किया गया है, क्योंकि जब हम कंपाउंड सेंटेंस बनाते हैं तो फर को एज अ बिकॉज भी यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि दोनों ही क्या है, नेसेसरी पिलर है हमारी सोसाइटी के. दे हैव देयर ओन डिफरेंट रोल्स, दोनों के अपने डिफरेंट रोल्स हैं. डॉक्टर्स प्रोवाइड स्पेशलाइज्ड केयर, डॉक्टर जो है स्पेशलाइज्ड केयर प्रोवाइड करते हैं. नर्सेज डू द टेक केयर ऑफ द पेशेंट्स, और नर्सेज जो हैं वो पेशेंट्स की टेक केयर करती हैं. दस बोथ डिपेंड ऑन ईच अदर, और दोनों ही एक दूसरे पर डिपेंड करते हैं. सो कंसिडरिंग वन इम्पॉर्टेंट द अनदर इज इम्पॉसिबल. सो द आंसर ऑफ द लास्ट फॉलोअप क्वेश्चन इज कम्प्लीट नाउ. आई होप यू लाइक माई वीडियो, एंड इफ यू लाइक माई वीडियो देन लाइक इट, शेयर इट विद अदर्स, एंड ऑल्सो सब्सक्राइब माई चैनल. थैंक यू.